एवरीवन, आज मैं आपको एक काढ़ा बनाना बताऊंगी जो घर की सामग्री से ही, किचन के सामान से ही इजीली बन जाता है। और अगर आपको कोल्ड है, कफ है या फिर फीवर है, उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव काढ़ा है ये। अगर आपको आजकल कोविड बहुत फैला हुआ है, तो अगर आपको लगता है कि आप को कोविड हो चुका है या आपको अंदर से लग रहा है कि नहीं मुझे कोविड के सिम्टम्स हैं, मेरे गले में प्रॉब्लम हो रही है, तो आपके लिए उसके लिए भी ये बहुत ही असरदार है। अगर सिर्फ 3 दिन में ही इसका असर इतना ज्यादा दिखता है कि 3 दिन में ही आपका फीवर, कफ, कोल्ड बिल्कुल ही जड़ से गायब हो जाता है। मैं देर न करते हुए आपको जल्दी से इसको बनाना बताती हूँ। पैन में मैंने 1 कप पानी लिया है। अब मैं आपको इंग्रेडिएंट बताऊंगी एक एक करके कि इस पानी में काढ़े बनाने के लिए क्या क्या डालना है। सबसे पहले मैं 2 क्लोव्स डालूंगी, 2 लौंग मैंने डाली है, 2 गोल मिर्च डाली है, 1 मैंने इलायची डाली है। आप इलायची का छिलका खोल के भी डाल सकते हो और छिलके समेत भी इलायची को डाल सकते हो। ये काढ़ा मैं 1 व्यक्ति के लिए बना रही हूँ। अगर आपको 2 लोगों के लिए बनाना है तो आप पानी की क्वांटिटी और इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। मैंने 2 क्लोव, 2 गोल मिर्च, 1 इलायची। अब मैं इसमें डालूंगी अजवाइन। अजवाइन जो होती है वो बॉडी में इन्फेक्शन को दूर करती है, और अगर आपको शीत लगी है, ठंड की वजह से कोल्ड है, कफ है या फीवर है, तो आपके उस ठंड को, बॉडी में जो शीत है उसको खींचती है और बॉडी में पेन को अजवाइन कम करती है। फिर मैं इसके बाद डालूंगी, मैंने ये अदरक, जिंजर कूट के रख ली है। आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। मैंने ये कूटी हुई अदरक मैं इसमें डाल रही हूँ। फिर मैं डालूंगी थोड़ी सी दालचीनी। उसके बाद मैंने ये तुलसी का पाउडर है, तुलसी के पत्तियों का पाउडर। आप तुलसी की पत्तियां भी डाल सकते हो, बट मैंने तुलसी की पत्ती को ड्राई करके उसका पाउडर बनाया है, वो मैं उसमें डालूंगी। उसके बाद लास्ट में गुड़ डालूंगी इस काढ़े में टेस्ट लाने के लिए, क्योंकि ये काढ़ा बहुत कसैला न लगे, पीने में कड़वा न लगे, इसके लिए मैंने इसमें गुड़ यूज किया। आप चीनी यूज मत करिएगा, क्योंकि चीनी इतनी इफेक्टिव नहीं होती है। इसमें काढ़े में गुड़ डालिए, क्योंकि गुड़ पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है और बॉडी के लिए भी बहुत अच्छा होता है। उसके बाद लगातार इस काढ़े को चलाते रहेंगे ताकि इसके जो इंग्रेडिएंट मैंने डाले हैं उसके जो सत है, उसका जो असर है, वो इस पानी में पूरी तरह से आ जाए। ये काढ़ा बहुत ही इफेक्टिव होता है। ये काढ़ा मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैंने खुद भी ट्राई किया है और अपने घर वालों के भी ऊपर इसको ट्राई किया हुआ है। हम लोग कोल्ड कफ होता है, फीवर होता है, तो हम लोग ये काढ़ा बनाते हैं और यूज करते हैं। विंटर में ये काढ़ा तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप सुबह शाम एक बार भी आधी कप ये काढ़ा यूज करते हो, पीते हो, तो बहुत ही अच्छा है बॉडी के लिए। इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आपकी बॉडी को हार्म करे या आपको इससे कोई प्रॉब्लम हो। आप इन इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हो। अगर आप 2 लोग, 3 लोग, जितने भी लोग हैं उस हिसाब से बना रहे हो, तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हो। ऑलमोस्ट हमारा काढ़ा जो है प्रिपेयर हो चुका है। बहुत सारे बॉइल्ड हो चुका है बॉटल हमारा बहुत बार। ये हमारा काढ़ा जो है बन चुका है। अब मैं इसको दिखाऊंगी कि ये इसका कलर कैसा आता है। मैंने इसमें 1 कप पानी यूज किया था और अब ये आधी कप पानी लगभग बचा है, बन गया है। आधी कप प्रिपेयर हो गया हमारा